हमने बाइक का टायर रिपेयर किया है, इसका अलॉय व्हील है और हम इसको टायर सेट करें। पहले हमने 0 नंबर का पच लगाया था, अब इसके ऊपर हमने 2 नंबर पच लगाया है। और ये बाइक का टायर हमने तैयार किया 120 80 17। ये नंबर देखो 120 80 17 बाइक का टायर है। तो हमारी राइडर बाइक खड़ी है साथ में। तो ये हमारा टायर फिटिंग हो रहा है। हो गया। तो लेके लो, ये हमारा टायर चढ़ चुका है, चेक कर लो। नहीं पहना पापा।